सांस लीजिए अंकल, कस के सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए। ये एक ब्रीदिंग मशीन है, नेबुलाइजर मशीन इसको बोलते हैं। और ही इज़ अ CPT पेशेंट। आई टेकिंग द ड्रग सिबुटाफाइलिन, साल्बुटामोल। ही इज़ अ टेकिंग अ बेड रेस्ट। कितना टाइम हुआ है, कितना टाइम से लेते हैं? टाइम से तबियत इनकी कब से खराब है? आपकी 6 महीने से। ये तो भैया लोग बता पाएंगे कंफर्म। 1 month. So today's I am giving the treatment of CPT, chest physiotherapy.